मॉर्निंग। ये देखिए अनवी उठ चुकी है और इसने दूध और को खा लिया है। देखिए इसके मुंह पे लगा हुआ भी है और ये दोनों अभी लेटे हुए हैं। और क्या कर रही है? हाँ, क्या कर रहा है बच्चा मेरा? उठना नहीं है? ना, कब उठना है? ना, ठंड है बहुत। सभी खाना है? हाँ मम्मा। हाँ बेटा। मम्मा। देखिए अनवी को नाश्ता करने के बाद ये क्या खा रही है? ग्रेप्स एंड मटर दोनों हाथ में पकड़ी हुई है। खा जाओ, खाओ। मम्मा खा ली बेटा, तुम खाओ। लाओ। हाँ अभी भी है, इसको कफ स्टीम लगानी पड़ेगी इसको। गाइस ये अनवी को अभी स्टीम दिलाना है तो उसकी तैयारी चल रही है। इसका थोड़ा सा कफ रह गया है तो अभी इसको स्टीम दिलाते हैं। हे गाइस, क्या ही बताएं आपको कि कितनी मुश्किल हुई इसको स्टीम दिलाने में। आप जैसा कि वीडियो में देख ही लिए हो, बहुत मुश्किल हुई। वैसे फ़र्स्ट टाइम हम इसको स्टीमर से स्टीम दिला रहे हैं। बाकी टाइम हम इसको वॉशरूम में ले जाते थे और शावर से इसको स्टीम दिलाते थे, वो बहुत ईजी होती थी हमारे लिए। और अनवी ईजीली वहाँ पे खेलते हुए स्टीम ले लेती थी, इसको पता भी नहीं चल रहा था। बट आज तो बहुत मुश्किल हुई। आई होप कि अभी इसकी कफ थोड़ी कम हो जाए ताकि और इसको दिलाने की ज़रूरत ना पड़े। बट अगर नहीं हुई तो फिर से दिलाना पड़ेगा। तो अब हम तो भाई वॉशरूम में ही दिलवाएंगे, अब स्टीमर से नहीं। बहुत परेशान की इसने। गाइस अभी अनवी खा रही है चिकन लेग पीस। इसने देखिए फिनिश कर दिया है, बस हड्डी बची हुई है, उसको भी नहीं छोड़ रही है ये। अब ये खा ले, उसके बाद होगी इसकी मसाज, उसके बाद स्टीम बाथ। तो और थोड़ा बहुत जो कफ रह गया है वो भी निकल जाए और स्टीम दिलाने की ज़रूरत ना पड़े। से बेटा मैं नहा कर आती हूँ। देखिए गाइस अनवी नहा धोआ कर रेडी हो गई है और ये बोलिए फ्रिज खोलो, ये बोलिए फ्रिज खोलो और यहाँ से क्या निकाले बेटा? मटर। पापा के साथ खेल रही है कबड्डी। कबड्डी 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 कबड्डी। पकड़ने दे जा, पकड़ ली। ये अनवी ने दूध कर लिया है फिनिश। क्लैप क्लैप। अब अनवी का हो गया है स्नैक्स का टाइम। तो आज अनवी के स्नैक्स में है गाजर का हलवा, यम्मी यम्मी। देखिए ये कहाँ बैठती है, इसका यही है जगह बैठने का, टेबल के ऊपर चढ़ के।
गाइस अभी बज रहे हैं 8 रात के और अन्वी का हो गया डिनर का टाइम। सो अन्वी के लिए आज है गोभी का पराठा और साथ में थोड़ा सा सॉस। अन्वी को ये बहुत पसंद है ना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और साथ में हमारे चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और आज के वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय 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 बाय।